पुरानी से पुरानी खांसी का फ़ौरी इलाज। अस्सलामुअलैकुम। एक बर्तन लेके चूल्हा जला के चूल्हे पर बर्तन रखें। बर्तन को अच्छी तरह गरम करें यहाँ तक कि बर्तन से धुआं निकलना शुरू हो जाए। इसके बाद चूल्हा बंद कर दें। अब एक छोटा चाय वाला चम्मच सफ़ेद ज़ीरा लेकर इसे इस गरम बर्तन में डालें। ज़ीरा जैसे ही ब्राउन हो जाए तो इसमें 1 कप पानी का शामिल कर दें। अब इसमें 1 चुटकी नमक और 1 चुटकी हल्दी शामिल करें और इसको आधे मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। फिर इसको छान लें और हर खाने के आधे घंटे बाद पी लें। इससे बहुत फ़ायदा होता है। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल उर्दू वॉइस को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।